ओमिक्रॉन को लेकर डब्ल्यूएचओ की चेतावनी। आम सर्दी खांसी समझने की गलती न करें, पस्त हो सकता है पूरा मेडिकल सिस्टम। एबीपी न्यूज़ ने बताया कि डब्ल्यूएचओ ने कहा, सावधानी बरतना बेहद जरूरी है। ओमिक्रॉन की बढ़ती दर विपरीत प्रभाव डाल सकती है। ओमिक्रॉन डेल्टा वेरिएंट से थोड़ा कम घातक है, लेकिन यह मौत का कारण बन सकता है। भारत समेत दुनिया के कई देशों में कोरोना वायरस के नए मामले रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं। कोरोना के सबसे खतरनाक वेरिएंट ओमिक्रॉन ने भी कई देशों की चिंता बढ़ा दी है। ओमिक्रॉन वेरिएंट को फैलने से रोकने के लिए कई देशों ने प्रतिबंध भी लगाने शुरू कर दिए हैं। इस बीच विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यूएचओ ने ओमिक्रॉन को लेकर नई चेतावनी जारी की है। डब्ल्यूएचओ ने कहा है कि ओमिक्रॉन वेरिएंट के बीच सर्दी खांसी को आम बीमारी समझने की गलती न करें। ओमिक्रॉन से पूरा मेडिकल सिस्टम पस्त हो सकता है। मौत का कारण बन सकता है ओमिक्रॉन वेरिएंट। डब्ल्यूएचओ के वरिष्ठ आपात अधिकारी कैथरीन स्मॉलवुड ने कहा है, अब सावधानी बरतना बेहद जरूरी है। ओमिक्रॉन संक्रमण की बढ़ती दर विपरीत प्रभाव डाल सकती है। ओमिक्रॉन डेल्टा वेरिएंट से थोड़ा कम घातक है, लेकिन यह मौत का कारण बन सकता है। उन्होंने कहा, हम बहुत खतरनाक चरण में हैं। हम पश्चिमी यूरोप में संक्रमण दर में काफ़ी बढ़ोतरी देख रहे हैं और इसका पूरा प्रभाव अभी तक स्पष्ट नहीं है। संक्रमण के मामलों की आ सकती है सुनामी। इससे पहले डब्ल्यूएच के महानिदेशक टेड्रस अधनम घेब्रेयेसस ने कहा था, मुझे इस बात की बहुत चिंता है कि डेल्टा के प्रकोप के दौरान ही ओमिक्रॉन का ज़्यादा संक्रमण होना मामलों की सुनामी लाने की आशंका दर्शाता है। नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से संबंधित जोखिम बहुत ज़्यादा बना हुआ है। 100 देशों में फैल चुका है ओमिक्रॉन। बता दें कि कई देश फिलहाल कोरोना ओमिक्रॉन वेरिएंट के मामले में आए उछाल से त्रस्त हैं। इस स्वरूप की पहचान दक्षिण अफ्रीका और बोत्सवाना में पिछले साल नवंबर में की गई थी। उसके बाद से ओमिक्रॉन 100 देशों में फैल चुका है। भारत में अब तक 23 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में ओमिक्रॉन संक्रमण के कुल 1892 मामले सामने आए हैं।